आज बनाने जा रहे हैं हम नान। नान मतलब वो भी घर पर। ये सोच कर आपको लग रहा है ना कि वो भी नान और घर पर बनेंगे। जी हाँ, आज क्यों ना हम घर पर ही नान बनाएं, वो भी अपने घर के लोहे के तवे पर। तो फिर देर किस बात की है, आइए स्टार्ट करते हैं। और अगर आप मेरी वीडियो पर नए हो तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो इधर मैंने ले लिया है 3 कप मैदा। 3 कप मैदा ले लिए मैंने ये। इसको अगर नापा जाए तौल में तो ये है मेरी 500 ग्राम। 500 ग्राम मैदा है। तो इस मैदा में हम थोड़ा सा डालेंगे 1 चम्मच बेकिंग पाउडर। आधा चम्मच बेकिंग पाउडर डाला मैंने। और आधे से कम चम्मच में से मैं डालूँगी मीठा सोडा, जो घर पर मीठा सोडा होता है ना, ये 1 चम्मच डालेंगे इसमें हम नमक। 1 चम्मच नमक डाल दिया है। और इसमें हम डालेंगे 2 चम्मच दही। अच्छा, 1 चम्मच ऑयल डाल देते हैं। 1 चम्मच ऑयल इसमें ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ 1 चम्मच डालते हैं। ये 2 चम्मच डाले ना, मैंने 1 चम्मच ऑयल डाला है। इस तरह से इसमें 2 चम्मच डाल दिए मैंने दही, बड़े 2 चम्मच दही डाल दिए हैं। अब इसको हम अच्छे से मिलाएंगे। इस तरह से आपको मिला लेना है। दही से जो है ना एकदम फूला फूले हमारे नान बनेंगे। इस तरह से मिला लिया है सब कुछ। इसमें डालेंगे थोड़ा थोड़ा पानी। पानी लगभग मेरा इसमें 1 कप पानी लग गया था। आप अपने देख लेना, थोड़ा कम बढ़ती हो जाता है। तो इस तरह से इसका एकदम मुलायम डो बनाना है। एकदम मुलायम आटा लगा कर रखना इसका। थोड़ा पानी वो डाल देती हूँ इस तरह से। अब मैं इसे अपने हाथों की मदद से बढ़िया सा गूंद लेती हूँ। ये इस तरह से गूंद लेना है, बिल्कुल मुलायम। इस तरह से अगर इसका डो ही अच्छा नहीं बनेगा तो आपके नान अच्छे नहीं बनेंगे। इसलिए इसका जो डो लगा रहे हैं ना, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ये अच्छे से गूंदा जाए, ना सख्त हो ना एकदम ज़्यादा मुलायम हो, एकदम बढ़िया सा सॉफ्ट हो एकदम। बस इसको इसी तरह से थोड़ा सा थोड़ा पानी कम रह गया और थोड़ा सा वो डाल देते हैं ताकि कहीं भी सूखापन सा ना रहे, एकदम बढ़िया सा हो जाए। देखो इतना बढ़िया हो रहा है ना, कितने अच्छे से गूंदे जा रहा है। इसी तरह का डो बनाना है ये, तभी आपके नान अच्छे बनेंगे। इसी तरह से गूंद लेना है। एकदम बिल्कुल सॉफ्ट हो गया ना, इसको इस तरह से पीट लेना थोड़ा सा। ये हो गया ना हमारा डो, इतना बढ़िया सॉफ्ट हो गया। देखो कितना अच्छे से। इसको हम 10 मिनट के लिए ढक के रख देते हैं। अब मेरा डो को 10 मिनट हो गए हैं। अब मैंने निकाल लिया है ये। हल्का सा हाथ पर तेल लगा के इसको इस तरह से जो है और अच्छे से को गूंद लेना है। इस तरह से पटक लेना है थोड़ा थोड़ा सा, ताकि और हमारे नान एकदम फूले फूले और एकदम सॉफ्ट बने। ये इधर मेरा आटा तैयार हो गया है। इधर मैंने थोड़ी सी मैदा बखेर ली है। अब हम इसके थोड़े छोटे पेड़े बनाएंगे। थोड़ा सा इसको और इस तरह से खींच लेंगे ताकि और हमारे सॉफ्ट बने, एकदम नान एकदम सॉफ्ट बनेंगे। इसके पेड़े बनाएंगे हम। देखो इस तरह से कर लेना है। ये मैंने किचन वाली स्लीपर ही मैंने कर लिया है इस तरह से। इस तरह से
इस तरह से पकड़कर खींच के इस तरह से करना है ताकि हमारे नान और भी बढ़िया एकदम बढ़िया बने। इस तरह से इसकी आटे की थोड़ी सी मलाई करनी है। लगभग हमारा आटा तैयार हो चुका है। ये इसी तरह से करना है, तभी आपके नान बहुत बढ़िया बनेंगे, एकदम सॉफ्ट। लगेगा ही नहीं कि घर पे बनाए हैं, ये ढाबे से खा रहे हैं। एकदम बढ़िया से इस तरह से कर लेना है। इस तरह से हम इसके पेड़े काटेंगे। इस तरह से हमें छोटे सारे पेड़ काट लेने चाहिए। इस तरह से पेड़ काट लिए हमने। अब इनके हम पेड़ बना कर रखेंगे। एक एक करके हमें सब इस तरह से पेड़े बना लेने हैं, आसानी से बन जाते हैं। ये इस तरह से बन गए। अब हम इसको बेलते हैं। हम स्लिप पर रख कर ही बेल रहे हैं इसको, तो ये बहुत सॉफ्ट होता है ना, तो इसलिए स्लिप पर ही अच्छे इसकी शेप आएगी। ये इधर हो गए तो कितने बढ़िया। इस तरह से बस इसी तरह से हमें बेल लेना है। लग लेना नान की तरह से। तो मैंने इस पर नान पे थोड़े से हरी धनिया पत्ती लगा दी हैं और मैंने लगा दिए इसमें काला तिल। मैंने काले तिल डाल दिए हैं। आप चाहो तो कलौंजी भी लगा सकते हैं, लेकिन मैंने इस पर काले तिल लगाए हैं। इस तरह से थोड़ा सा इस पर बेलन चला देंगे तो ये सब इस पर चिपक जाएंगे। इस तरह से हमें बेल लेना है और अच्छे से बेलन चला देना है ताकि ये सब चीज़ चिपक जाए। और इसको धीरे से अपने हाथ पे लगाना है और इस पर लगाना है पानी। पानी इस पर खूब भर भर कर लगाना है ताकि ये चिपक जाए तवे में। अगर आप पानी नहीं लगाएंगे तो ये छूटकर गिर जाएगा, तो इसलिए पानी इस पर खूब भर भर के लगाना है। पानी की कोई कंजूसी नहीं करनी है। इधर मेरे लोहे का तवा गर्म हो गया है, इस तरह से इस पर डाल देना है। इस तरह से उसे उल्टा कर कर तवे को और सेक लेना है हमें। देखो कितने अच्छे से सेक रहे हैं ना, इस तरह से सेक लेना है हमें तवे पे, तभी हमारे नान बनेंगे एकदम बढ़िया। पता ही नहीं चलेगा कि ये हमने अपने घर पर बनाए हैं, वो भी तवे पे। देखो इस तरह से सेक लेना है इसको, थोड़ा थोड़ा जले नहीं, ध्यान रखना है और धीरे धीरे आंच पर इसको सेकना है। देखो हो गया हमारा ये नान तैयार है। वो कितना अच्छा सा। इसी तरह से सारे हमें सेक लेने हैं। देखो इस कितना बढ़िया सा लग रहा है ना कि एकदम से तंदूर पर बनकर आया ये नान। देखो कितना बढ़िया। तो इस तरह से हम इस पर मक्खन लगा लेंगे, चाहे देसी घी भी लगा सकते हैं। बनेंगे ना एकदम सॉफ्ट, कितने बढ़िया। इसी तरह से बना लेने हैं। मैं आपको दिखाती हूँ कितने बढ़िया झाग जैसे बनेंगे, एकदम बढ़िया मुलायम। देखो ये कितने अच्छे लग रहे हैं ना। बस इसी तरह से ही बना कर रख लेने हैं सारे। हमारे घर पर हुए नान तैयार। चाहे छोले से बनाओ, चाहे सब्जी बनाओ, कैसे ही बनाओ। देखो कितने बढ़िया। फिर दिखाती हूँ दोबारा से। देखो कितने अच्छे से हमारे नान बने। देखो ये बस इसी तरह नान तोड़ के दिखाती हूँ। तो कितने अच्छे बने ना, कोई कह ही नहीं सकता कि हमने घर पर नान बनाए हैं। ये इस तरह से नान बनके हमारे तैयार हो गए हैं ये। और आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट करके ज़रूर बताना।